मोटा बंदर घूमने चला, रास्ते में उसको पेड़ दिखा। पेड़ पे केले लटक रहे थे, बंदर मामा भी उछल रहे थे, बंदर मामा भी उछल रहे थे। पेड़ था गहरी नदी के पार और बंदर था बड़ा होशियार। बंदर ने तरकीब लगाई, पत्तों की एक नाव बनाई, पतली और नाव बनाई। नाव थी वो थोड़ी कमजोर और बंदर ने लगाया जोर। नाव ने उसको पार लगाया, बंदर मामा को बड़ा मजा आया, बंदर मामा को बड़ा मजा आया। पेड़ पे बंदर चढ़ने लगा और केलों को तोड़ने लगा। घर जाने की याद आ गई, लेकिन उसकी नाव बह गई, बंदर मामा की नाव देखो बह गई। फिर रोना आया, हाथी को उसने पास बुलाया। इतने में हाथी भागता आया, बंदर को उसने पार कराया, बंदर को उसने पार कराया। सूंड हिलाकर कहाँ चले, हाथी राजा कहाँ चले, सूंड हिलाकर कहाँ चले। मेरे घर भी आओ ना, हलवा पूड़ी खाओ ना, मेरे घर भी आओ ना, हलवा पूड़ी खाओ ना। आओ बैठो कुर्सी पर, कुर्सी बोले चटर पटर, आओ बैठो कुर्सी पर, कुर्सी बोले चटर पटर। सूंड हिलाकर कहाँ चले, हाथी राजा कहाँ चले, सूंड हिलाकर कहाँ चले। मेरे घर भी आओ ना, हलवा पूड़ी खाओ ना, मेरे घर भी आओ ना, हलवा पूड़ी खाओ ना। आओ बैठो कुर्सी पर, कुर्सी बोले चटर पटर, आओ बैठो कुर्सी पर, कुर्सी बोले चटर पटर। उछल उछल कर पेड़ से केले खाए, आधे तोड़े आधे गिराए, भालू चट उसताए। बंदर मामा खाते जाए भाई खाते जाए। पेट पकड़कर बंदर मामा पेड़ से नीचे आए। हंसते जाए भाई
और मामा जी चिल्लाए, बंदर मामा उछल उछल कर पेड़ से केले खाए। ओहे ओहे। आलू कचालू, ओ आलू कचालू, आलू कचालू। आलू कचालू बेटा कहाँ गए थे? बगीचे में आम तोड़ रहे थे। माली ने गुस्सा किया, रो रहे थे। मम्मी ने गले लगाया, हंस रहे थे। आलू कचालू बेटा कहाँ गए थे? ढेर सारी बर्फ में खेल रहे थे। बर्फ में सड़ते लौकी छींक रहे थे। पापा ने दवा खिलाई, नाच रहे थे। आलू कचालू बेटा कहाँ गए थे? जंगल में हम तो टहल रहे थे। शेर ने देख लिया, डर गए थे। शिकारी ने बचा लिया, उछल रहे थे। आलू कचालू बेटा कहाँ गए थे? नदी में मछली पकड़ रहे थे। केकड़े ने काट लिया, रो रहे थे। भैया ने आइसक्रीम दी, खा रहे थे। बिल्ली मौसी गई बाजार, वहाँ से लाई चूहे चार। चूहे लेके घर को आई, चूहे खोले और मुस्कुराई। बिल्ली बोली म्याऊ म्याऊ, चूहे बोले किधर को जाऊं? बिल्ली बोली म्याऊ म्याऊ, आज मैं सबको साथ में खाऊं। चारों चूहे थे चालाक, पकड़ी बिल्ली की झट से नाक। मूंछ पकड़कर खूब घुमाया और बिल्ली को मजा चखाया। बिल्ली को भी गुस्सा आया, लेकिन उसका सर चकराया। बिल्ली ने पकड़े अपने कान, बोले आई एम सॉरी श्रीमान।